अमेज़न के घने जंगल में एक जगह है जिसे शापित ईयर कहा जाता है। कहा जाता है कि यहाँ एक पुराना त्रिबु दूसरे त्रिबु के हमले में खत्म हो गया था। मरने से पहले उन्होंने अपनी बद्दुआ दी और उनकी आत्माएं जंगल में भटकने लगी। रात के समय चीखने की आवाजें, अजीब परछाइयाँ और बिना पैर के तैरती आकार लोगों ने देखी है। एक एडवेंचरर ने वहाँ कैंप लगाया, पर रात भर अजीब घटनाएं होती रही। सुबह तक वो गायब हो गया और उसका कभी पता नहीं चला। अमेज़न के ये रहस्य लोगों के दिलों में डर भर देते हैं।